ये पार्सल भी मीशो से ही है। मैंने इसमें एक्चुअली मुझे लग रहा है कि मैंने रिंग ऑर्डर की थी। लेट्स सी कि इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं एग्जैक्ट वैसा आया है कि नहीं जैसा मैंने वहाँ से ऑर्डर किया था। आई होप सो अच्छा ही होगा क्योंकि मैंने ट्रस्टेड प्रोडक्ट देख के वहाँ से ऑर्डर किया था। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दिस इज़ द रिंग। मैंने जब इसको ओपन किया था तो क्वालिटी इसकी वाकई में बहुत ही अच्छी थी, बट मेरे साथ यहाँ पे थोड़ा सा साइज़ इशू आ गया, इस वजह से मुझे इसको रिटर्न करना पड़ेगा। डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल। टेक केयर, बाय बाय एवरीवन।